इंडिया में एक बैरी जहाज़ का रडार फेल होने की वजह से वो किनारे पे आके टकरा गया। रडार बोलते हैं जो स्टीयरिंग होता है, बेसिकली उसको मूवमेंट देने के लिए जो कंट्रोल सिस्टम होता है वो फेल हो गया और जहाज़ चलता गया, सीधा आके किनारे पे टकरा गया। इस सिचुएशन में जितने का जहाज़ होता है उससे ज़्यादा का ख़र्चा इसको बाहर निकालने पे आ जाता है। फिर ये जिधर खड़ा रहता है उधर ही सारी लाइफ खड़ा गल जाता है, कोई इसका वाली वारस नहीं होता।